अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब भी खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की जो वीडियो है वो जी है शिराज भाई की। इजाज़ भाई के ये छोटे भाई हैं शिराज भाई, उनकी वीडियो बन रही है। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और एक एक जानवर का रेट लेंगे जी शिराज भाई से। शिराज भाई सलाम अलैकुम, की हाल चाल ने? किन्ने के जानवर ने? जानवर ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ तकरीबन 11 का बड़ा बकरा ही सेल करोगे? ठीक हो गया। 11 के ने? हाँ जी। ਇਹਦੇ ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਲੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ? एक बच्चे वाली है। ठीक है। बाकी बकरियां सूण वालियां ने, दो ਵਿੱਚ है छोटे बच्चे ने नर ने। 9 महीनों ਦੇ। ठीक हो गया। ਤੇ ਬਾਕੀ सूण वालियां बकरियां चलो लै आओ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਦਿਖਾ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਉਹ ਬਰੀਡਰ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ, ਫਿਰ ਸੂਣ ਵਾਲੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੇ ਛੋਟੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ ਜੀ। शिराज भाई ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਨੰਬਰ 1 ਤੇ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਇਹ ਨਾਰ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਤੇ ਇਹ ਮਾਦੀ। ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਜੀ ਹੈਨ ਅੱਜ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਹੋ। ਜੋਲਾ ਉਤਾਰੀ। ਅੱਛਾ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਬੱਕਰੀ ਮੂੰਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ? ਬੱਕਰੀ ਮੂੰਹ 8 ਦੰਦ ਹੈ। 8 ਦੰਦ ਹੈ। हाँ सुहा किनवे। ठीक है दूसरा बार है। तो की रेट कर रहे हैं ਇਹਦਾ? रेट ਇਹਦਾ 75000 ਰੁਪਏ। प्यार मोहब्बत कितनी करेंगे? प्यार मोहब्बत करके 65000 ਦੀ ਦੇ ਦਿਸਾਂ। 65000 ਦੋਵਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ। और गुंजाइश होएगी कि नहीं ਇਹਨੇ ਚ? ਕਾਲ ਤੇ ਕਾਲ ਲਿਸਾ माशाल्लाह। दुध किन्ना है बकरी थले? ਦੁੱਧ ਜੀ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਕੇ ਕਿਲੋ ਸਵੇਰ ਤੇ ਕਿਲੋ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। हाथ छोड़ी छोड़ी ਪਿਲਾਏ ਹੋਏ। माशाल्लाह। सुबह ना बाकी बच्चे ने पीता है दूध। छोड़ी पीछे ये जी बैग से चेक करें। अच्छा 1 किलो सुबह 1 किलो शाम 2 किलो यानी कि दे रही है एक दिन का बच्चों को पिलाकर। क्या मोहब्बत इसमें होगी कि नहीं? ये जी 65000 इसकी पेशी कार। ठीक हो गया। नंबर दसो अपना। नंबर 0319 2573 2573 101 यही है। कॉल नंबर ये, व्हाट्सअप कॉल नंबर दोनों यही है माशाल्लाह। नंबर 1 पर ये है जी बच्चों वाली बकरी जी। शिराज भाई नंबर 2 ते सूण वाली। हां जी ये सूण वाली है। की सीन है ਇਹਦਾ? ये तैयार है तकरीबन 20 तो 25 ਦੇ ਲਾਜ है। मुंह किस तरह है? 8 ਦੰਦੇ ਵੀ ਹੈ। सुहा किनवा सूना है? दूसरा जी दूसरा करें। की मोल करना है ਇਹਦਾ? ਇਹਦਾ 85000। प्यार मोहब्बत किन्नी करेंगे? 85 प्यार मोहब्बत करके जेने 80000 80,000 दी हो जाएगी। और गुंजाइश होएगी कि नहीं? काल ते काल लवांगे भाइयों नाल जरूर करांगे काल ते। हाँ जी शिराज भाई एक और ब्लैक डब्बे की सीन है ਇਹਦਾ? ये भी तैयार है। ये भी तकरीबन 20 तो 25 दे कर सी। मुंह किस तरह? मुंह ये भी 8 दंद। सुहा किनवा ਇਹਦਾ? ये भी दूसरा सुहा। ठीक हो गया। तो की मोल करना है ਇਹਦਾ? ਇਹਦੇ 85000 रुपया। प्यार मोहब्बत किन्नी करेंगे ਇਹਦੇ? प्यार मोहब्बत कार करा के 80000 ਦੀ ਦੇ ਦਿਸਾਂ। ਇਹ ਵੀ और गुंजाइश हो जाएगी। एंड ते ਆਪਾਂ पैकेज भी दे दिसां। पूरी लाड़ ਦਾ पैकेज दे दें। किन्ने ਦਾ होना? छोड़े ये चेक करें। हाँ जी शिराज भाई नागरे च। हाँ जी नागरे च। ਇਹਦਾ ਕੀ सीन है? ये 1 महीना कटदी है जी। 4 महीने दी कन्फर्म है। 1 महीना लगेगी। 4 महीने की कन्फर्म गब्बन है। मुंह किस तरह है? 8 दंद हो गई। सुहा किनवा? तीसरा। ते की मोल करना है ਇਹਦਾ? ਇਹਦਾ हाँ ਇਹਦਾ ਵੀ 85000 रुपया। रेट इको ही बाटा लाता ही। हाँ जी। ते प्यार मोहब्बत किन्नी? ये भी 80000 ਦੀ ਦੇ ਦਿਸਾਂ। और गुंजाइश करेगा कि नहीं? हाँ जी काल लिसा जी काल। चलो लास्ट ते पैकेज चंगा देगा तो तेरे जानवर विक जाएंगे। ठीक हो गया। ठीक हो गया जी। हाँ जी शिराज भाई ये भी नागरे दे फर्स्ट टाइमर पार्ट है। पहले सुबह मुंह किस तरह? 6 दंद है। अच्छा 6 दंद होगी। ठीक हो 6 गया। दंद। अच्छा की मोल करना? किन्ने दिन लेगी सूण च? ये हाँ ये तकरीबन 20 तो 25 ਦੇ ਲਾਜ ਅਸੀਂ ਚੱਡਾ ਕਾਫੀ ਉਤਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਪਾ। 20 तो 25 दिन ले जाएगी। रेट की करेंगे ਇਹਦਾ? रेट ਇਹਦਾ 80000 रुपया फाइनल 75000 ਦੀ। और गुंजाइश हो जाएगी। हां कार लिसा। नंबर 10 दोबारा एक बार। नंबर 0319 हाँ हाँ 2573 101 व्हाट्सएप नंबर ये है। कॉल नंबर ये 2573 101 0319 व्हाट्सएप नंबर कॉल नंबर दोनों इसी पर है। ठीक है। हाँ जी शिराज भाई लाल डब्बे दे विच 3 कलर च आ रही है। ब्लैक भी आ रही है, लाल भी ते सफेद। लाल डब्बा भी आ रही है। अच्छा की सीन ਇਹਦਾ की है? ये भी गब्बन है तैयार है तकरीबन 8-10 दिन कटसी। 8-10 दिन कटेगी। मुंह किस तरह? 8-10 चेक कर। सुहा किनवा ਇਹਦਾ? ਇਹਦਾ तीसरा सुहा है। की मोल करना ਇਹਦਾ? ਇਹਦਾ 85000 रुपया है। हाँ फाइनल जेड़ा है ना ये भी 80 दी दे दिसां। बाकी एंड ते लाड़ दा पैकेज दे दिसां। अच्छा ठीक है ना।
लास्ट ते पैकेज देंगे पूरी लाड़ दा हुण 80,000 दा कह रहे हैं 85 तो 80,000 बिल्कुल चल छोड़ गुंजाइश होर अकली को लगेगा तो कर देंगे। हाँ जी कार दिशा जी, कार दिशा जितनी को भाई आखे कार दिशा। ठीक हो। अच्छा जी एक और आ गई जी लाल डब्बे दे विच, एदा की सीन है? ये जी 2 महीने दी क्रास है। अच्छा सौदा खाली दा मुंह किस तरह? खाली दा सौदा करा। मुंह किस तरह? मुंह ये 8 दंद पूरी है। सुआ किनवा सुएगी अगर सुएगी ते? ये तीसरा सुआ सुएगी। की रेट करेंगे एदा? ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾ 55000 प्यार मोहब्बत किन्नी 55,000? प्यार मोहब्बत करके ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਫੁੱਲ ਫਾਈਨਲ 45000 ਦੀ 45,000 दी हो जी ਫੁੱਲ ਫਾਈਨਲ खाली दा सौदा छोड़ हाँ जी, दे खाली छोड़ दा दे सौदा। छोड़ दे। ठीक हो। हाँ जी ए मादी है हाँ जी मादी है जी। मक्खी चीने च आ रही? हाँ जी मक्खी चीने च आ रही है साहिवाल दी जी। खीरी है साहिवाल जी, माशाल्लाह जी, खीरी 8 जबरदस्त। महीने दी एज है जी। 8 महीने हाँ जी की मोल करेंगे एदा? ਇਹਦਾ 45000 प्यार मोहब्बत किन्नी है? प्यार मोहब्बत करके ਜਿਹੜਾ ਨਾ 40000 ਦੀ और गुंजाइश? ਕਾਰ ਲਿਸਾਂ ਜੀ ਕਾਰ छोड़ इन्हें छोड़ इन्हें। ਲਓ ਜੀ। माशाल्लाह ज़बरदस्त फेस कट में है जी बट प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। अच्छा जी ए ब्रीडर है ਤੁਹਾਡਾ? हाँ जी ये ब्रीडर है। ਇਹ ਮੂੰਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ? ये जी 8 दंद हो गया 8 ਦੀ 8 ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ। ਕੰਨੀ ਲਾ ਗਿਆ। हाँ जी ਕਿੰਨੀ ਇਹਦੀ ਹਾਈਟ ਲੈਂਥ ਕੋਈ ਹੈ ਅੰਦਾਜ਼ਾ? ये 43 ਉੱਚਾ ਹੈ ਜੀ 43 ਤੇ 58 ਲੰਮਾ ਹੈ ਜੀ। 43 58 है। ਆਪ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਇੰਚੀ ਟੇਪ ਵੀ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਮੁੱਲ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਇਹਦਾ? ਮੁੱਲ ਇਹਦਾ ਕਰਾਈਏ ਤਾਂ 1.5 ਲੱਖ ਕਰਦੇ ਪਏ ਜੀ। अच्छा ਫਾਈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ 130 ਦਾ ਦੇ ਦਿਸਾਂ। 130 का फाइनल। हाँ जी। और गुंजाइश ਕਾਲ ਤੇ ਕਾਰ ਲਵਾਂਗੇ। हो जाएगी कॉल? हाँ जी हो जाए। छोड़ इन्हें माशाल्लाह जी ज़बरदस्त। हाँ जी शराज भाई ਇਹ ਦੋ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜੀ। ਦੋ ਇਹ ਬੱਚੇ। ਸਾਢੇ 4 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਮੁੱਲ ਕਰੇਗਾ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ 75000 प्यार मोहब्बत किन्नी? ਫਾਈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਕੇ 65000 ਦੇ 65,000 दी जोड़ी। हाँ जी ठीक होगा जी। जोड़ी 65। उम्र किन्नी दसी? ਇਹ ਸਾਢੇ 4 ਮਹੀਨੇ ਦੇ। छोड़ 4.5 महीने हाँ दे जी साढ़े चार ਤੇ ਰੇਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅल्लाह। बाकी मज़ीद गुंजाइश जो है वो शराज भाई खुद करेंगे। आपने कॉल पर इनसे रब्ता करना है जी। ये शराज भाई के आपको जानवर दिखाए हैं। शराज भाई इन ये सारे जो हैं बकरियां जो हैं, जी जी टोटल बकरियां कितनी दिखाई हैं आपने? 1 2 3 4 5 7 बकरियां। 7 बकरियां। इनमें एक की गारंटी नहीं है, एक बच्चों वाली है। इधर आ जाए इधर आ जाए, छोड़ दे बच्चे नहीं जाते कहीं। एक बच्चों वाली है बाकी सोने वाली। हाँ एक बच्चों वाली है एक बाकी खाली का सौदा एक खाली का सौदा है। बाकी तैयार है। टोटल की जो है वो प्राइस आपने बतानी है पुट्ठे के हिसाब से। बच्चे ये बकरा निकाल के बकरियां जड़ियां और 7 है ना हाँ वो आपा फुल फाइनल जड़ा ना 75000 दे। गुंजाइश गुंजाइश कार लिसा काल ते हो जाएगी? हाँ कार्गो दी गुंजाइश कार दिसा जी। ठीक हो गया। नंबर बताएं अपना। नंबर 0319 हाँ 2573 101 व्हाट्सएप नंबर ये है, कॉल नंबर ये है। ये थे जी शराज भाई। ये है कि जेड़ा भाई कॉल करेगा दिल ना सौदा मंगेगा आपका सौदा जरूर देंगे भाई। ठीक हो गया। शराज भाई थे, इनके आपको जानवर दिखाए हैं। एक एक का रेट लेकर दिया, पूरी लाट का रेट लेकर दिया है। बाकी जिस भाई को चाहिए वो इनसे रब्ता करे। इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।